हेलो एवरीवन, दिस इज़ डाइटिशियन निधि सहानी। आज मैं आपसे बात करूंगी कोल्ड एंड कफ़ के बारे में। अब कफ़ होता क्या है? कफ़ नेचुरली हमारी सांस की नली के आसपास एग्जिस्ट करती है। यह कफ़ हमारे लंग्स तक डस्ट पार्टिकल्स को पहुंचने से रोकती है। अगर यह कफ़ अधिक हो जाए, बढ़ जाए, तो यह प्रॉब्लमैटिक बन सकती है। अब दो तरह की कफ़ होती हैं, एक ड्राई कफ़ और एक म्यूकस कफ़। जो म्यूकस कफ़ होती है वो हमारे को काफ़ी हद तक परेशान देती है और आगे जाके प्रॉब्लमैटिक हो सकती है। अब ये कफ़ होती क्यों है? अगर आपको किसी चीज़ से एलर्जी है, कोल्ड से, निमोनिया, स्मोकिंग जो करते हैं उनको भी काफ़ी हद तक कफ़ रहती है, टीबी हो गया या फिर साइनसाइटिस। अगर हमें इस कफ़ से बचना है तो हम क्या कर सकते हैं कि सालों की कफ़ से और इंस्टेंट हुई कफ़ से कैसे बच सके? स्टीम लेने से भी हम इस कफ़ से बच सकते हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा कफ़ है तो स्टीम लेते टाइम पानी के अंदर 2-3 ड्रॉप यूकलिप्टस ऑयल के डाल लें तो हम इससे काफ़ी हद तक बच सकते हैं। सेकेंडली, 1 ग्लास दूध में 1 इंच अदरक घिस के डालने से और उसके अंदर थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर डाल के पीने से हमें काफ़ी रिलीफ मिलेगा। यह रेमेडी आप बच्चों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। सर्दियों में मॉर्निंग में 1 चम्मच हनी के अंदर 1 ड्रॉप लेमन जूस और थोड़ा सा सिनेमन पाउडर रोज़ लेने से हम कफ़ एंड कोल्ड से बच सकते हैं। 2-3 क्लोव्स गार्लिक के 1 चम्मच घी में सौटे करके चबाने से हम कफ़ एंड कोल्ड से बच सकते हैं। आंवला रोज़ मॉर्निंग में लेने से ना ही ये हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है, साथ ही बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है, जिसकी वजह से हमारा रेस्पिरेटरी ट्रैक हेल्दी रहता है और हम इस बीमारी से काफ़ी हद तक दूर रहते हैं। कैरेट जूस पीने से हम कफ़ एंड कोल्ड से फाइट कर सकते हैं। यह एक डायरेक्ट रेमेडी नहीं है, बट काफ़ी हद तक आपको इससे हेल्प मिलती है। 10 ग्राम पिपली, 10 ग्राम काली मिर्च और 1 इंच अदरक का पेस्ट बना के हनी में मिक्स करके अगर हम हर 1 घंटे में आधा चम्मच उसको चाटते हैं तो हम काफ़ी हद तक कफ़ से बच सकते हैं। यह रेमेडी काफ़ी लंबे तक हो रखी कफ़ से भी आपको छुटकारा देती है। अगर आप 1 चम्मच हनी के अंदर थोड़ी सी बूंदें जिंजर जूस और थोड़ी सी बूंदें अनियन जूस की लेते हैं तो ना ही आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक क्लियर रहता है, साथ ही अगर आपको अस्थमा की प्रॉब्लम है तो आप उसमें काफ़ी रिलीफ पाते हैं। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा है तो लाइक बटन पे क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। अब आप न्यूट्री एडवाइस की ऐप गूगल प्ले स्टोर एंड आई स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप वेबसाइट विजिट करना चाहते हैं तो www.nutriadvice.in को विजिट भी कर सकते हैं।